हाँ, नमस्ते। मेरा नाम है शिमी गोयल और मुझे वो बचपन से ही नाक सीखी आना और साँस लेने में दिक्कत, कंटिन्यू नाक से पानी आना और मुझको बहुत दिक्कत होती थी, मुझको पंप लेना पड़ता था। एक दिन मैं और मम्मी के दोस्त ने श्री वृंदा आयुर्वेदिक हॉस्पिटल के बारे में बताया और हमने वहाँ से ट्रीटमेंट लेना शुरू कर दिया और 2-3 महीने हो गए ट्रीटमेंट लेते हुए। अब मैं काफ़ी बेटर फ़ील करता हूँ और मुझे पंप लेना भी नहीं पड़ता है। उनका धन्यवाद। थैंक यू।